जंगल में जब गैंडे अपनी जमीन या साथी के लिए लड़ते हैं तो यह नजारा किसी युद्ध से कम नहीं होता। गैंडे के बड़े और घुमावदार सींग उसकी ताकत और गुस्से का प्रतीक होते हैं। जब दो गैंडे आमने सामने आते हैं तो उनका पूरा ध्यान एक दूसरे पर हमला करने पर होता है। उनकी भारी भरकम टक्कर से जमीन भी हिलने लगती है। लड़ाई के दौरान वो धूल उड़ाते हैं, बड़े बड़े झाड़ियों को तोड़ देते हैं और अपने शक्तिशाली सींगों से विरोधी को घायल करने की कोशिश करते हैं। ये लड़ाई कभी कभी घंटों तक चलती है और इसके अंत में एक विजेता होता है, जबकि दूसरा हार मानकर पीछे हट जाता है। गैंडे की इस लड़ाई को देखकर यह समझ आता है कि जंगल में ताकतवर होने का मतलब क्या है। दोस्तों, यह नजारा प्रकृति की अद्भुत शक्ति को दर्शाता है।